देखो, ये है नेपाल की ये सबसे नेपाल की खूबसूरत एक महिला लड़की ट्रक है, ड्राइवर और बहुत ही खूबसूरत होने के मेहनती साथ साथ लड़की ये है बहुत ये। ज्यादा मेहनती भी है। एक बार इसका ट्रक चलाते बेचारी का चलाते टायर टायर पंचर गर्म होने हो के गया कारण है। फट जाता है और देखो बारिश भी बारिश भी बहुत हो तेज रही पड़ है रही थी, लेकिन यह और मेहंदी होने इसकी के कारण मदद भी हार कोई नहीं नहीं मानती। कर पहले रहा तो ये है। बहुत लोगों से हेल्प मांगती है, लेकिन हेल्प बाद में मांग ये खुद मांग ही कर एक ये मिस्त्री को थक गई बुलाकर है टायर को और ठीक एक करने लगती मिस्त्री है। को और तेज बुलाकर बारिश में भी ये ड्राइवर टायर रुकने का ठीक नाम नहीं करती ले है। रही थी और बहुत और देर के देखो बाद पंचर गाइस, वाले भैया के साथ लड़की मिलकर ट्रक का मिस्त्री के टायर साथ चेंज कर रही करवाने है। लगती है और बारिश उस में ही लड़की अपनी को मंजिल की सलाम तरफ है। निकल जाती है। तो इतनी मेहनती ऐसी महिला वीडियो ट्रक को ड्राइवर के लाइक लिए एक सब्सक्राइब लाइक और जरूर करें, सब्सक्राइब तो चैनल जरूर को बनता है। सब्सक्राइब